हल्दी दूध पीने के तो बहुत फ़ायदे हैं। वैसे बारिश का मौसम है, सर्दी ज़ुकाम चलता रहता है, तो इसे हल्दी दूध ज़रूर पीजिए रात में। इसे बनाने के लिए 1 गिलास दूध गर्म कर लेंगे और उसमें डालेंगे हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ़ टी स्पून काली मिर्ची पाउडर। अब इसे अच्छी तरह से पका लीजिए। जब ये अच्छा पकने लगेगा तो आप उसे ग्लास में डाल के पी लीजिए, या फिर आपको ऐसे पसंद नहीं है तो आप छान कर भी पी सकते हैं। ये बहुत ही बेनिफिशियल है। दूध, हल्दी, काली मिर्च या इसमें सौंठ डाल कर भी पी सकते हैं सर्दी ज़ुकाम और गले की ख़राश के लिए।